बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करना कि आप सब लोग खैरियत से। हम मुबशर सदीके गाँव की तरफ जा रहे हैं। यहाँ से तकरीबन 2-3 किलोमीटर आ गई है। देखें जी, हम जा रहे हैं मुबशर सदीके विलेज। यहाँ से तकरीबन आगे 15-20 मिनट आपके साथ जानवरों की वीडियो शेयर करते हैं। जानवर अल्हम्दुलिल्लाह देखें जी, इतने प्यारे जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इधर इनके काम चेक करो जी, काम चेक करो जी। अभी इसको अंदर करते हैं, ये चली गई। और इधर पीछे वो देखें जी, फर्क नहीं चली है गर्मी। इधर छोटे बच्चों के काम चेक कर, इनको दाना जो है पानी डाल दिया है पहले से। और इधर चेक करें, ये भी आराम कर रहे हैं। और उधर खरगोशों के काम चेक करेंगे, ये भी आराम कर रहे हैं। और इधर सारे परिंदे जो हैं आराम से बैठे हैं। और इधर भाई जैन जो है वो पक्षियों को नहा रहे हैं। और इधर ये चूजों पे काम कर चेक करें, इधर भी ये मेरे ख्याल से कबूतरों में ये बटेरों के अंडे हैं। और इधर जो पहले ये मेरे ख्याल से कबूतरों जो अंडे हैं। इधर चेक और इधर ये भी आराम कर रहे हैं। इधर सब परिंदे अपने आराम से। अब इसको लॉक कर देंगे और इधर चेक करेंगे। तो आए मैं अभी आपको एक बात बताता हूँ। ये रहे जी मुबशर सदीके कबूतर, देखिए माशाल्लाह कबूतर। ये असील मुर्गी और मुर्गी, ये साथ में देसी मुर्गी और मुर्गी।
इधर जो है वो है बतखों का घर, और ये छोटा सा वो है